एक माँ थी और उसका एक बेटा था। माँ बेटे को बहुत प्यार करती थी और वो हलकट एक लड़की को प्यार करता था। एक दिन उस लड़की ने उस लड़के से कहा, क्या मैं जो मांगूंगी तुम मुझे ला सकते हो? लड़का बोला हाँ। तो लड़की ने कहा, जाओ तुम अपनी माँ का दिल लेके आओ। वो हलकट गया, देखा वो बेचारी माँ सो रही थी। उसने अपनी माँ के सीने पे वार किया और कलेजा निकाल के वो लड़की की तरफ दौड़ निकला। जब उसे एक रास्ते में ठोकर लगी तो वो दिल गिर गया हाथों से, और उस दिल में से पता है क्या आवाज निकली कि बेटा तुझे चोट तो नहीं लगी। ये होती है माँ।